अस्सलाम वालेकुम। ये GMC शेवरलेट 2008 सिल्वराडो। इसमें मसला ये है कि इसको जब ऑन करते हैं तो स्टार्ट भी नहीं हो रहा और गैस के सारे मैं अभी इसमें चाबी लगाता हूँ, स्विच ऑन हो जाता है लेकिन सेल्फ नहीं ले रहा। सेल्फ के साथ लाइटें बंद हो जाती है, पूरे लाइटें। जब मैं स्विच लगाता हूँ, इग्निशन ऑन करता हूँ, इग्निशन आता है, इंजन स्टार्ट नहीं होता, ये आ जाता है। अभी गाड़ी को करते हैं स्कैन। मैंने ऑलरेडी स्कैनर लगाया हुआ है, इसको स्मार्ट स्कैन करते हैं। अब ये देखो, ये ग्रे आया है, मतलब इसका कम्युनिकेशन नहीं हो रहा। कस्टमर ने कंप्लेन किया है कि बस मुझे गाड़ी स्टार्ट करने दो, स्टार्ट हो जाए गाड़ी, बाकी उसने कहा कि बाकी काम नहीं करना, सिर्फ मेरा गाड़ी स्टार्ट हो जाए। अभी मैं यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, देखता हूँ कि ट्रांसमिशन पे क्या कोड है। अभी देखता हूँ क्योंकि इंजन कंप्यूटर इसने नहीं उठाया, वो कम्युनिकेशन नहीं हो रहा। देखो ये ECM ग्रे आया है और ग्रे का मतलब है इधर अगर आप देख रहे हैं नॉट इक्विप्ड, मतलब स्कैनर को नहीं पता चल रहा है कि इसके साथ इंजन कंप्यूटर कनेक्ट है कि नहीं कनेक्ट। अभी हम इधर से देखते हैं। अभी देखो यहाँ पे जो ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल है उससे कोड आया है लास्ट कम्युनिकेशन विद इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। वो पहले इसके हम इंजन कंट्रोल के अर्थ और ग्राउंड चेक कर लेंगे, अर्थ और पावर। इसमें इग्निशन स्विच करंट आता है, डायरेक्ट जो करंट है वो मैं बाकी आपको डायग्राम से समझाता हूँ। अभी ये इंजन साइड पे है, इसका फ्यूज बॉक्स है और कंप्यूटर। ये नंबर 1 खोलूँगा, इसको केमिकल लाइन भी आती है और पावर और ग्राउंड भी इसमें चेक करते हैं। मैं अभी स्टेप बाई स्टेप पहले इसका पावर सप्लाई और ग्राउंड का मेन जो ये बड़ा वाला है, ये फोकस नहीं हो रहा, ये वाला इसका ग्राउंड है। इसमें मेन है, ये ग्राउंड है, तो इसमें ग्राउंड चेक करते हैं। अच्छा, अभी आते हैं वायर एंड डायग्राम की तरफ। ये मैंने इसका वायर एंड डायग्राम डाउनलोड किया है ऑल डेटा से। इसका जो है ना, ये X1 फेस है, ये जिस तरह वो मैंने दिखाया। इसका अगर इधर देखें 73 नंबर पिन ये ग्राउंड है और इसमें 73 ये जो बड़ा वाला ये है। इसके ऊपर फिर इसको जो करंट आते हैं दूसरे पेज पे, इधर से इसको पावर और ये नंबर 1 और नंबर 2, ये देखो इसको डायरेक्ट करंट आता है, यानी इसमें हर वक्त करंट होता है। ये कहाँ पे जाते हैं, ये वायरिंग वापस ऊपर वाले पेज पे आते हैं। 1 और 2 गए हैं 19 नंबर पे, यानी पिन नंबर 19 पे इग्निशन करंट आता है और 20 नंबर पे पॉजिटिव, यानी ये हर वक्त इस पे करंट होता है। अभी कनेक्टर में 19 इससे यहाँ से 1 स्टार्ट हो जाता है 16 तक, फिर जो नीचे रो है 17 से, तो यहाँ पे मैं ये 3 चीज़ें चेक कर लूँगा, अर्थ
और 19 और 20 पे पावर चेक कर लूँगा। उधर मैं आपको अभी कनेक्टर पे दिखाता हूँ। ये अभी मैंने इससे ये कवर निकाला है, ये सेम टू सेम इस तरह आता है, ठीक है। ये मैंने निकाल के अभी इस पे ये मैंने ये टेस्टर लगाया है। इसका अभी पहले ये जो बड़ा वाला है, ये देखो इस पे ग्राउंड आ रहा है, 0 है। अभी इस पे 19 और 20 पे यहाँ से ये है, तो करीब करता हूँ तो समझ आए। ये 17, 18, 19, देखो 19 पे 12 वोल्ट का है। ये दूसरा जो है ना, ये मतलब हमारा पावर एंड ग्राउंड सही है। ये अभी 19 पे अभी 17, 18, 19 पे इग्निशन करंट आएगा। अभी मैं स्विच ऑन करता हूँ, फिर चेक करता हूँ। अभी स्विच ऑन करता हूँ, स्विच ऑन हो गया। अभी वापस चल के देखते हैं। अभी ये 17, 18, 19, ये देखो 19 पे भी 11.9 वोल्ट आ रहा है करीब से। 1, 2, 3, तीसरा जो है इस पे 26 स्विच करंट आता है, और ये दूसरा इस पे ये हर वक्त पॉजिटिव रहता है। ये मतलब हमारा पावर और ग्राउंड ठीक है। अभी मैं केन कम्युनिकेशन के लिए तरतीब करता हूँ, क्योंकि ये लास्ट कम्युनिकेशन है, तो उसको अभी चेक करते हैं। अभी मैंने ये पावर, ये ब्रिक का बॉक्स है, ये वही UDD पे लगता है। इसमें सारे पिन पूरे पिन हैं, 1 से लेकर 16 तक। ये अभी मैं गाड़ी के साथ कनेक्ट करके दोबारा फिर आपको समझाता हूँ। ये अभी मैंने कनेक्ट किया है, ये इस पे लाइटें आ गए हैं। अभी इसमें हमारा जो है ना, ये जो आ रहा है 6 और 14, इस पे यह भी है केन प्लस, केन हाई है, और जो 14 नंबर पिन ये केन माइनस, ये केन लो है। इधर इग्निशन भी आनी। अभी इधर से मैं क्या करता हूँ, डायरेक्ट बाईपास लाइन चलाता हूँ, और जो मेन X1 ग्रेप है वहाँ तक बढ़ाते हैं वायरिंग डायग्राम की तरफ। इसमें केन कम्युनिकेशन लाइन देखते हैं। इसमें अगर ओवर कर ले X1 ग्रेप में 27 और 28, ये हमारे केन कम्युनिकेशन लाइन है। 27 केन लो है और 28 केन हाई है, और इसका कलर भी ये 10 ब्लैक और 10 ये तकरीबन इस तरह का ये। लेकिन ज़्यादातर गर्मी की वजह से, हीट की वजह से इसके कलर कोड ख़राब हो जाते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत चलता है। अभी मैं ग्रेप में जाके 27 और 28 दिखाता हूँ। अभी मैं फिर ग्रेप के पास तरफ आया हूँ। इसमें हमारा जो है ना, ये 27 और ये 28 है। ये जो बड़ा वाला है 27 और 28, इसका मैं पीछे से बैक टॉप करता हूँ। उसके लिए ये ब्रिक का बॉक्स, उसकी मदद से मैं इसको डायरेक्ट वहाँ से इसको केन लो और केन हाई उसका कनेक्शन बनाता हूँ। अभी मैंने पीछे से इसके ये वाइट चीले हैं, ये केन कम्युनिकेशन लाइन है, ये दोनों ट्विस्ट हुए हैं। इसको मैंने चीर के इसके साथ अभी कनेक्शन करता हूँ। अभी और देखो इसमें एक ब्लैक स्ट्रिप आया है, ये, और दूसरा कचरा डस्ट पड़ा हुआ है। इसको चीर के इसके साथ मैं कनेक्शन करता हूँ, और फिर ब्रिक का बॉक्स के साथ इसका दोबारा कनेक्शन करता हूँ। कनेक्शन के बाद मैं दोबारा आपसे शेयर करता हूँ। मैंने कनेक्शन लगाया है, ये जो ब्लू में
ब्लैक स्ट्रिप है, ये जो 10 और ब्लैक स्ट्रिप वाला उसके साथ कनेक्ट किया है। अभी ये आया है इधर मैंने दोबारा इधर से कनेक्ट किया है। ये ब्लैक जो है ना, ये किन हाई पे आएगा, देखो 14 पे, और वो 6 नंबर पिन पे वो दूसरा वायर गया है इधर से। अभी मैं ग्रिप लगाता हूँ। इधर से इसको मैंने ये लगाया कि पिन टूट न जाए। पहले करते हैं गाड़ी को स्विच लगाता हूँ। अच्छा, इसमें एक और बात है, इधर इंजन चेक लाइट इसलिए नहीं आ रहा कि इधर पहले से किसी ने इस पे टेप लगाया हुआ है, इसलिए इंजन चेक लाइट नहीं आ रहा। अभी दोबारा चेक करता हूँ, कंप्यूटर से स्कैन करता हूँ कि अभी कम्युनिकेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा। मैं दोबारा, क्योंकि मैंने डिस्कनेक्ट किया था, अभी दोबारा कनेक्ट करके दोबारा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। कंप्यूटर का ग्रेब जो VCI है, मैं इसके साथ ब्रिक बॉक्स के साथ कनेक्ट करता हूँ, क्योंकि एक साइड पे आप ये भी कनेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको कनेक्ट करके एक हाथ से अभी हमारा VCI कनेक्ट हो गया है। अभी मैं इसको स्कैन करता हूँ इंटेलिजेंस पे जाके। ये प्रोसेस थोड़ा स्टॉप करके इसके बाद फिर हो रहा है। ऑन किया हुआ है। अब इसको करते हैं स्कैन। अभी देखो कंप्यूटर पहले स्कैन नहीं हो रहा था, अभी स्कैन हो रहा है। अभी हम देखते हैं, इसको फिर स्टॉप करता हूँ। ये देखो अभी इसके कोड आ गए हैं। पहले इसको करता हूँ क्लियर, अभी मैंने स्टॉप किया है। इंजन कंप्यूटर से रिपोर्ट गए। अभी करते हैं स्टार्ट। देखो अल्हम्दुलिल्लाह अभी गाड़ी स्टार्ट हो गया है। ये तक इन कम्युनिकेशन का फॉल्ट। अभी हमारा ये देखो, अभी दोबारा बंद करता हूँ, मुझे पहले गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं, अभी दोबारा स्टार्ट करता हूँ। अभी स्टार्ट हो गया है। अभी हमें किस तरह पता चलेगा कि कौन सा वायर में मसला है, दोनों खराब है या एक वायर? तो इसका आसान तरीका ये है कि इधर ब्रिका बॉक्स से एक वायर को निकाल के दोबारा स्टार्ट करें, चेक कर लें, तो पता चल जाएगा फॉल्ट का मसला, मेन मसला किस वायर में है, ताकि बाद में हम उसको फिक्स कर लेंगे। अभी मैं इधर से एक वायर निकालता हूँ, ये ब्लैक। अभी देखो ये निकाल दिया, तो सारे गेज डाउन हो गए। फिर दोबारा लगाता हूँ, ये निकालता हूँ, डाउन हो गए। अभी लगा के अभी लगाया, सारे गेज वापस आ गए। और
इधर से ये दूसरा निकालता हूँ, इस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब एक वायर हमारा जो है वो सही है, इसमें जो जिसमें ब्लैक स्ट्रिप आता है टेन ब्लैक, वो कहीं से कट हो गया है। अभी मैंने ये इंजन जो कंप्यूटर से इसके इन वायरों से ये बाईपास चला के ये वायर आता है, ये इधर ये ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल का जो ग्रिप है इस पे आता है, ये ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल है। और ये भी सब बैक साइड पे इधर बैक साइड पे इधर लगा हुआ है। तो मैंने लगा दोबारा बंद करता हूँ, फिर बाकी आप लोगों से शेयर करूँगा। अब मैंने वायरिंग तरतीब की, ये जो बैक साइड पे ये ट्रांसमिशन का कंप्यूटर है और ये आगे वाला इंजन कंप्यूटर, ये वायरिंग किया है। अभी दोबारा स्टार्ट करते हैं, इनको चेक करते हैं। दोबारा बंद करते हैं।